दोस्तों नमस्कार। आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको एक ऐसे पौधे के औषधीय गुणों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो प्रायः आसानी से खाली पड़ी ज़मीन एवं खेतों में मिल जाता है। तो दोस्तों, अभी तक जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वे कृपया सब्सक्राइब कर लें एवं लाइक करें, शेयर करें तथा बेल आइकन को भी क्लिक कर लें। बेल आइकन को आप क्लिक कर लेंगे तो जिससे सबसे पहले मेरे द्वारा अपलोड की गई जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं। आज जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज का औषधीय पौधा है कंटकारी। इसे कटेरी भी कहते हैं, भटकटैया भी कहते हैं, रेंगनी भी कहते हैं। इसका वैज्ञानिक नाम सोलेनम जेंथोकार्पम है। आयुर्वेद के अनुसार कंटकारी कफवात शामक, कासहर, सोथहर, रक्त शोधक, बीज शुक्र शोधन, हृदय रोग नाशक, वात शामक, रक्तभार शामक अर्थात हाई ब्लड प्रेशर को ठीक करने वाला है। इस पौधे को छोटी कटेरी भी कहते हैं। इस पर संपूर्ण पौधे पर नुकीले कांटे होते हैं। फूल सुंदर बैंगनी रंग के होते हैं। कंटकारी का संपूर्ण पंचांग ही औषधि में प्रयोग होता है। आयुर्वेद की प्रसिद्ध औषधि 10 मूल में लघु पंचमूल का यह एक प्रमुख घटक है। दोस्तों, वृक्क या किडनी में होने वाली पथरी में कंटकारी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। पथरी में कंटकारी के पंचांग का रस अथवा क्वाथ नियमित रूप से सुबह शाम 20 से 30 ml की मात्रा में सेवन करने से पेशाब की जलन ठीक हो जाती है तथा पथरी भी गलकर निकल जाती है। दोस्तों, छोटे बच्चों को खांसी हो जाने पर कटेरी के फूलों को शहद के साथ मिलाकर खिलाने से ही आराम हो जाता है। दोस्तों, फेफड़ों के रोगों में, ब्रोंकाइटिस में, अस्थमा में, खांसी आदि में कटेरी का 20 से 40 ml रस अथवा इतनी ही मात्रा में काढ़ा बनाकर सेवन करते रहने से बहुत ही शीघ्रता से फेफड़े के रोगों में आराम हो जाता है। कटेरी का काढ़ा 20 से 40 ml की मात्रा में काली मिर्च के चूर्ण के साथ दिन में 3 बार लेने से खांसी ठीक हो जाती है। खांसते खांसते यदि उल्टी हो जाती हो तो कटेरी की जड़ के काढ़े में सेंधा नमक तथा हींग मिलाकर सुबह शाम 20 से 40 ml की मात्रा में देते रहने से आराम हो जाता है। मुंह के छाले मसूड़ों में सूजन होने पर कंटकारी के पंचांग का क्वाथ बनाकर उससे कुल्ला करने से ठीक हो जाता है। कंटकारी पंचांग अथवा जड़ का काढ़ा बनाकर 20 से 40 ml की मात्रा में सुबह शाम नियमित सेवन करते रहने से शरीर में होने वाले दर्द एवं सूजन में आराम हो जाता है। दोस्तों, कंटकारी की जड़ का काढ़ा 20 से 30 ml की मात्रा में नियमित सुबह शाम सेवन करने से जलोदर अथवा एसाइटिस, जिसमें पेट में पानी हो जाता है, उसमें आराम हो जाता है। दोस्तों, आजकल एक समस्या आम होती जा रही है, वो है गाल ब्लैडर स्टोन अथवा पित्ताशय की पथरी। इस रोग का वैसे तो इलाज ऑपरेशन ही है, मगर कंटकारी की जड़ का चूर्ण 2 से 3 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम मीठे दही के साथ 7 दिन तक पिलाने से इसमें आराम होता देखा गया है। दोस्तों, कटेरी की एक प्रजाति है जिसमें सफ़ेद फूल होते हैं, जिसका उपयोग सदियों से गर्भ धारण के लिए किया जाता रहा है। इसमें सफ़ेद कंटकारी की जड़ पुष्य नक्षत्र में रविवार के दिन विधि पूर्वक लाकर छाया में सुखाकर जड़ का छिलका निकालकर पीस लेते हैं तथा इसकी 10 ग्राम की मात्रा गाय के 250 मिलीलीटर कच्चे दूध के साथ सुबह माहवारी शुरू होने के दिन से 3 दिनों तक लगातार प्रयोग करते रहने से गर्भधारण आसानी से हो जाता है। तो दोस्तों, आज मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।